दोस्तों एक बार फिर से जो है एक अच्छा लॉट आया हुआ है एजी गोट फार्म पर। माशाल्लाह बहुत ही प्यारे प्योर वाइट फुल वाइट और कुछ अबलग बच्चे हैं। 23 नंग का लॉट है। 2026 की तैयारी के लिए बहुत ही अच्छे बनने वाले बच्चे हैं ये। 4.5 से 5 महीने के आसपास के 25 किलो की एवरेज पट्टी है। और माशाल्लाह आपको तो पता ही है गफ्फार भाई की सोर्सिंग कैसी रहती है। उनका मैंने वीडियो भी डाला हुआ है। आप उनकी पलाई रिजल्ट देख सकते हैं, उनके सोर्स किए हुए जानवरों की क्वालिटी देख सकते हैं। तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छा लॉट बनाया है इस बार भी उन्होंने। 23 नंग का लॉट है। 25 किलो के आसपास की पट्टी है। माशाल्लाह सारे ही बच्चे अच्छे हेल्दी है, एक्टिव है, जुगाली करते हुए है। ज़्यादातर बच्चे जो है वो गुलाबी और लाल चमड़ी में है, फुल वाइट है। कुछ ही बच्चे जो है वो अबलक है माशाल्लाह। और सभी बच्चे जो है हेल्दी है, अच्छी क्वालिटी के है, पतले रोए के है, पतली चमड़ी के है और अच्छे बनने वाले बच्चे हैं। अच्छे कानों में भी है बच्चे माशाल्लाह, आप देख सकते हैं। तो जिस किसी भाई को भी 2026 की तैयारी करना है और चाहता है कि मौका उनके हाथ से नहीं जाए, तो जल्दी से जल्दी गफ्फार भाई को कांटेक्ट करें। बहुत ही प्यारी क्वालिटी के बच्चे हैं, बहुत ही शानदार अच्छे चेहरे के बच्चे भी है, अच्छे कान के बच्चे हैं। दोस्तों मैं तो कहूँगा ये लॉट 2026 में बहुत ही अच्छा बनेगा। अच्छे वेट गेनिंग वाले बच्चे हैं माशाल्लाह। तो जल्दी करें और गफ्फार भाई से कांटेक्ट करें।